दोनों ही गाड़ियां इंडियन मेड, एक तरफ है टाटा एक तरफ है महिंद्रा। 5 स्टार रेटिंग मिल जाती है दोनों ही गाड़ियों को। दोनों एक लौती इंडियन मेड गाड़ियां हैं जिनको 5 स्टार रेटिंग मिलती है एसयूवी सेगमेंट में। एंड इसके अलावा भी टाटा एल्ट्रोज ही आती है। दोनों 1.2 लीटर पेट्रोल टर्बोचार्ज इंजन और 1.5 लीटर डीजल इंजन में आते हैं। पावर्स भी सिमिलर है, साइज भी सिमिलर है, प्राइस में थोड़ा बहुत फर्क है लेकिन फीचर्स में भी काफी डिफरेंस है। ये है 2019 मॉडल, अभी लॉन्च हुआ है, पुराना नहीं कह सकते। और ये तो कुछ ही दिन पहले लॉन्च हुआ है, तो इसको तो बिल्कुल भी पुराना नहीं कह सकते हम। दोनों ही गाड़ियों का एक डिटेल्ड कंपैरिजन करने वाले हैं। काफ़ी हेल्पफुल आपकी होगी वीडियो। यहाँ पर होगी इसकी पेट्रोल की प्राइस और यहाँ पर है इसकी पेट्रोल की प्राइस। डीजल की प्राइस भी मैं यहाँ पर आपको शो कर देता हूँ। एक एक चीज़ कवर करेंगे, प्राइसिंग, वेरिएंट, टॉप वेरिएंट, कौन सा मॉडल लेना चाहिए कौन सा नहीं, फीचर्स कैसे मैच करते हैं, इंजन दोनों का कैसे हैं, दोनों चलाने में गाड़ियाँ कैसी हैं। डिटेल्ड कंपैरिजन होगा, द मोस्ट डिटेल्ड एवर। मेरे ख्याल से अभी तक इन दोनों गाड़ियों का कंपैरिजन, इसका क्या, इसके तो ड्राइव ही नहीं हुई है तो कंपैरिजन तो दूर की बात है। सो इस बात पे एक लाइक बनता है। तो इस वीडियो को कंटिन्यू करने से पहले अपनी इंट्रोडक्शन तो दे दूं। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू द कार गाइड। मेरा नाम है ऋषभ और मेरा काम है आप तक लेकर आना लेटेस्ट कार्स की न्यूज़, ऑफर्स, टेस्ट ड्राइव्स, एक्सेसरीज, कंपैरिजंस, इसी तरह के अमेजिंग कंपैरिजंस और बहुत सारी वीडियोस भी। हमारी टीम काफ़ी मेहनत करती है आपके लिए इंटरेस्टिंग वीडियोस लेके आने के लिए, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें। अब शुरू करते हैं आज के इस बेहद इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। मेरे लिए काफ़ी एक अच्छा कंपैरिजन है, बहुत मेजर रीजंस हैं। बिकॉज दोनों इंडियन मेड है, दोनों 5 स्टार रेटिंग, सेफ्टी के मामले में बहुत ही अमेजिंग है एंड बिल्ड क्वालिटी दोनों की ही बहुत स्ट्रांग में आपको मिल जाती है प्राइसिंग के साथ। और इंजन इसका काफ़ी मैच करता है, प्राइसिंग भी मैच करती है, इंजन भी दोनों गाड़ियों के मैच करते हैं। तो एक इंटरेस्टिंग कंपैरिजन होने वाला है। लेट्स बिगिन दिस वीडियो विद द डिजाइनिंग। पहले बात करते हैं फ्रंट की, और ये क्योंकि नई गाड़ी आई है तो इसको मौका देते हैं, डिजाइन के बारे में बात करेंगे। पियानो ब्लैक फिनिशिंग, टाटा का मेजर लोगो, ग्रिल्स वगैरह आप देख सकते हैं काफी एग्रेसिव लुक की आती है। जो सबसे ज्यादा प्रोमिनेंट लुक अगर हम देखेंगे, जो बहुत अट्रैक्ट कर रही है लोगों को, मुझे पर्सनली काफी अच्छी लगती है, वो है इसके ये नए प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स। साइड एंगल से देखें तो छोटी रेंज रोवर इवोक का आपको एक तरह का इल्यूजन देते हैं। एंड डेफिनेटली काफी लोगों को जो इसकी नई लुक है वो पसंद आ रही है। पिछली भी अच्छी थी लेकिन ये बहुत बेटर हो गई है। अब बारी आती है दूसरी डिजाइन की तरफ देखने की। महिंद्रा की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी आपको बहुत ही प्यारी नई तरह की डीआरएल्स देखने को मिल जाते हैं, नया तरह का डिजाइन मिल जाता है। यहीं पर भी जैसे यहाँ प्रोजेक्टर हेडलैम्प और यहाँ पर हेलोजन बल्ब, यहाँ पर आपको डीआरएल पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक मिल जाता है। इसके डीआरएल की बात करूँ तो साइड पे आपको ट्राई एरो दिखेगा, उसकी फोटो अलग से दिखा देता हूँ। नीचे की तरफ फॉग लैंप्स, इसमें भी नीचे की तरफ फॉग लैंप्स। दोनों का कंपैरिजन अगर हम ध्यान से करना चाहें तो आप देख सकते हैं कि दोनों गाड़ियां, मेरा तो पर्सनल ओपिनियन यही है, वैसे तो डिजाइन होता है सब्जेक्टिव, लेकिन दोनों ही एक नई तरह के डिजाइन और एग्रेसिव डिजाइन के साथ आती हैं जो बहुत लोगों को अट्रैक्ट कर रही हैं। बिकॉज एसयूवी हो और एग्रेसिव ना हो तो मजा नहीं आता। मैं आप सबके लिए एक यूनिक कॉन्सेप्ट भी लेकर आया हूं, जिसमें अगर आप पंजाब से हैं तो आप मुझे व्हाट्सएप पे इस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं, जहां पर आप एक नई गाड़ी, सेकंड हैंड गाड़ी, ये गाड़ी कोई भी गाड़ी लेना चाहते हैं, मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा। उसकी टेस्ट ड्राइव में आपके साथ जाऊंगा, वेरिएंट चूज करने में हेल्प करूंगा, इनफैक्ट कलर भी, जो कलर स्कीम है उसको भी चूज करने में हेल्प करूंगा। तो मुझे व्हाट्सएप करना ना भूलें इसी नंबर पर। मैं आपकी पूरी हेल्प करना चाहता हूँ एक नई गाड़ी लेने के लिए, और सेकेंड हैंड भी अगर लेना चाहते हैं, लग्जरी गाड़ियाँ या नॉर्मल गाड़ियाँ, तब भी आप मुझे इसी नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। कमिंग टू द साइड प्रोफाइल ऑफ बोथ ऑफ दीज व्हीकल्स, सबसे पहले ये आती है बॉक्सी एलिमेंट में, ये आती है क्रॉस ओवरिश लुक में। तो जिस वजह से ये थोड़ी ज्यादा एसयूवी लगती है, ये थोड़ी कम लगती है। हालांकि साइज वगैरह प्रॉपर दोनों का बहुत बढ़िया है। यहाँ पर आपको मिल जाएंगे 17 इंचेस के अलॉय व्हील्स, और आपको जो पूरा डिजाइन है यहाँ पर पियानो ब्लैक मिलेगा। ऊपर बॉडी कलर सारा कुछ आ जाएगा, डोर हैंडल्स हो जाएंगे। साथ के साथ आपको साइड प्रोफाइल में ये रैप अराउंड एलईडी टेल लैंप्स, और ये क्रोम तो चलो मैंने बाद में करवाया है, उसको मत देखो, नीचे भी क्रोम है वो मत देखो। यहाँ पर आ जाती है थोड़ी सी क्रॉस ओवरिश लुक, जिसमें आपको 16 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलते हैं। अगर हम सेक्शन की वैसे टायर साइज की बात करें तो दोनों ही गाड़ियों का सेम है, 215 बाई 50, ये 55 नहीं होगा, 215 है। इधर भी आपको 215 मिल जाता है, लेकिन जो इसकी विड्थ है वो थोड़ी सी ज्यादा है। एंड अलॉय व्हील्स की बात करें तो यहाँ 17 इंचेस, यहाँ पर आपको 16 इंचेस। ग्राउंड क्लियरेंस इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट। यहाँ पर आती है 180, यहाँ पर आती है 210 mm की ग्राउंड क्लियरेंस आपको इस गाड़ी में देखने को मिल जाती है, जिसकी वजह से जो इसकी प्रेजेंस है, रोड प्रेजेंस, वो थोड़ी सी इससे थोड़ी सी बेटर इसकी लगती है। लेकिन वही बात आती है, क्योंकि हाइट दोनों की सेम है तो आपको ये एरिया काफी अच्छा मिल जाता है, जिस वजह से आपको हेड रूम, लेग रूम वगैरह सब बढ़िया मिल जाता है। इसकी अब ये चीज हाइट ज्यादा होती है तो आपको थोड़ी सी ये अंदर कम जगह देती है, और कोई ज्यादा फर्क नहीं है। कमिंग टू द रियर प्रोफाइल ऑफ बोथ ऑफ दीज व्हीकल्स, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सो एलईडी लाइट्स, थोड़ी बड़ी लाइट्स, इसकी थोड़ी सी छोटी लाइट्स। जिस तरह कंपनी ने यहाँ पर सिरेमिक का काम किया, उसी तरह एक्सयूवी में यहाँ पर आपको सिरेमिक कह रहा हूँ, क्रोम यहाँ पर मिल जाता है। ये वाला पहले से आता है, ये वाली बाद में मैंने खुद करवाया है। डिफॉगर्स, स्टॉप लैंप, वाइपर,
डिफॉगर, स्टॉप लैम्प, वाइपर, सब कुछ है। रिवर्स आपको कैमरा यहाँ पर मिल जाता है, इसका यहाँ पर कैमरा मिल जाएगा, रिवर्स पार्किंग सेंसर, रिवर्स पार्किंग सेंसर। डिज़ाइन की अगर मैं आपसे बात करूँ तो ये वाली थोड़ी सी ज़्यादा बड़ी लगती है बिकॉज ऑफ इट्स विड्थ, बम्पर का डिज़ाइन, और इस चीज़ को जो छोटा रखा गया है, बम्पर काफ़ी बड़ा दिया, तो वही बताया था कि ये थोड़ी सी ज़्यादा एसयूवी लगती है एज कम्पेयर टू दिस वन, बिकॉज इसमें आपको ये चीज़ थोड़ी सी छोटी मिल जाती है। हालांकि एक इंपॉर्टेंट फैक्टर, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर टू बी ऑनेस्ट, इसकी जो बूट स्पेस आपको मिलती है वो मिलती है 350 लीटर्स की। एक्सयूवी अपने बूट स्पेस के लिए मशहूर है, लेकिन इन अ नेगेटिव टर्म 265 लीटर्स ओनली, तो वो उस वजह से ये थोड़ा सा प्रॉब्लम लोगों के लिए क्रिएट कर सकता है, जो लोग बहुत ज़्यादा ट्रैवल करते हैं, तो वहाँ पर आपको बूट स्पेस जो है वो इस गाड़ी में थोड़ी सी कम मिल जाती है। कमिंग टू द इंटीरियर ऑफ दिस व्हीकल, जैसे कि मैंने आपको बताया था ये XZ प्लस वेरिएंट है, ऑप्शनल वेरिएंट नहीं है, तो आपको यहाँ पर सनरूफ देखने को नहीं मिलेगी। लेदर स्टीयरिंग रैप और लेदर आपको यहाँ पर गियर नॉब नहीं मिलेगा। क्रूज कंट्रोल, ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स और रेन सेंसिंग वाइपर्स भी मिसिंग है, लेकिन उसके अलावा आपको सब कुछ मिलेगा। जैसे कि पियानो ब्लैक का इस्तेमाल यहाँ पर इस्तेमाल, यहाँ पर सिरेमिक का डिजाइन, प्रॉपर आपको ग्लव बॉक्स भी देखने को मिल जाएगा। ग्रूविंग्स मिलेंगी आपको डैशबोर्ड के ऊपर, हार्ड प्लास्टिक है, सॉफ्ट नहीं है। साथ के साथ आपको ये भी शोकेस करना चाहूंगा कि जो इसका स्टीयरिंग व्हील है, लेदर रैप ना होने के बावजूद फिर भी एक काफी अच्छी लुक आपको ये डेफिनेटली देता है। साथ में आपको मिल जाता है डिजिटल इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर, पूरा का पूरा यूनिक लगता है काफी। यहाँ पर मिल जाती है 7 इंच की आपको टच स्क्रीन विद एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले एज वेल। उसके साथ साथ हैंड ब्रेक की पोजीशनिंग थोड़ी सी लेफ्ट साइड पर है, लेकिन आपको यहाँ पर ड्राइव मोड्स मिल जाते हैं एंड स्टोरेज स्पेस एज वेल। सिटी, इको एंड स्पोर्ट्स यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। 6 गियर्स ऑब्वियसली, एंड रिवर्स इसको उठा के करना पड़ता है। 12 वॉट का सॉकेट, USB चार्जिंग, ऑटोमेटिक AC कंट्रोल्स, पियानो ब्लैक की फिनिशिंग, पार्किंग हैजर्ड लाइट, एंड यहाँ पर आपको मिल जाते हैं सारे के सारे स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल, जैसे कि वॉल्यूम, ब्लूटूथ, कॉल रिजेक्ट वगैरह सब कुछ। लाइट कंट्रोल्स इधर एंड वाइपर कंट्रोल्स इस तरफ। ORVMs आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल एंड फोल्डेबल दोनों मिल जाएंगे। पावर कंट्रोल्स आपको सारे यहाँ मिलेंगे। इसमें आपको 4 स्पीकर्स एंड 4 ट्विटर्स का हर्मन का ऑडियो सिस्टम मिल जाता है, विच इज रियली रियली इंप्रेसिव। साथ के साथ आपको यहाँ पर कंट्रोल्स फॉर द पावर विंडोज एंड यहाँ पर स्टोरेज स्पेसेस। स्टोरेज स्पेसेस में मेरे को थोड़ी सी कमी हमेशा इसमें लगती है कि बॉटल तो साइड आप यहाँ पर लेके आ सकते हैं, लेकिन यहाँ बहुत थोड़ी कम रह जाती है। आई फील यहाँ पर आपको एक बॉटल और ग्लास कलर अलग होना चाहिए, बिकॉज यहाँ पर आपको ग्लास के लिए अलग से होल्डर जो मिलता है बहुत नीचे मिलता है, तो अगर ग्लास छोटा है तो आप यहाँ नहीं रख पाते, थोड़ी सी आपको मुश्किल आती है उसमें। ऊपर की तरफ आपको यहाँ पर सनशेड के लिए ऑप्शन मिल, सनशेड यहाँ सन ग्लासेस रखने के लिए यहाँ मिल जाता है। लाइट के ऑप्शन यहाँ पर है सनशेड के लिए यहाँ पर, बट आपको मिरर लाइट कुछ नहीं मिलता है। इस तरह आपसे बात करूँ तो यहाँ पर आपको मिरर मिल जाएगा। व्यूइंग एंगल की बात हम ड्राइविंग पे करेंगे, और रही बात सीट्स के कंफर्ट की, तो वो भी आपको काफी कंफर्टेबल एंड ग्रिपी सीट्स मिल जाते हैं। थाई सपोर्ट इज रियली गुड, बैक सपोर्ट ऑल्सो। लॉन्ग ड्राइव्स पे आपको किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। एंड आई होप इंटीरियर का सब कुछ कवर हो गया। और जो प्लास्टिक्स में मैं अब नंबर्स देना चाहूंगा, बिल्ड क्वालिटी एंड क्वालिटी, बिल्ड क्वालिटी नहीं कह सकते, क्वालिटी ऑफ द प्लास्टिक्स की, तो 9 आउट ऑफ 10 इजीली। कमिंग टू द रियर प्रोफाइल ऑफ दिस XZ प्लस वेरिएंट, आपको यहाँ पर रेयर AC वेंट्स मिल जाते हैं, लेकिन पावर सॉकेट नहीं मिलता। लेकिन आपको यहाँ पर सीट्स प्रॉपर कंफर्टेबल मिल जाती हैं। टॉप मॉडल में आपको लेदर सीट्स मिलती हैं, इसमें आपको मिलेंगी फैब्रिक सीट्स। फैब्रिक सीट्स में भी आपको यहाँ पर रियर आर्मरेस्ट मिल जाएगी। रियर आर्मरेस्ट के साथ साथ आपको यहाँ पर कप होल्डर्स भी मिल जाते हैं। लेकिन लेग रूम की अगर मैं आपसे बात करूं तो लेग रूम आपको यहाँ पर काफी अच्छा मिल जाता है, 4+ इंचेस इजीली है। थाई सपोर्ट भी अच्छा मिल रहा है फॉर द रियर पैसेंजर्स। लेकिन आपको बता दूं कि ये सीट है 2 लोग प्लस 1 बच्चे के लिए, 3 अडल्ट नहीं बैठ पाएंगे यहाँ पर। यहाँ पर भी आपको ट्विटर्स मिल जाते हैं, प्लस आपको पियानो ब्लैक फिनिशिंग मिल जाती है, और यहाँ पर स्पीकर्स की ऑप्शन, और यहाँ ड्यूल टोन आपको इंटीरियर मिलेगा। इस तरफ आपको थोड़ी सी पैडिंग मिल जाती है थोड़ी प्रीमियम लुक के लिए। एंड गाड़ी डेफिनेटली स्पेशियस पूरी लगती है पीछे बैठने पर भी, तो आपको किसी भी तरह का बोरिंग नहीं महसूस होने वाला पीछे बैठकर। अब बारी आती है महिंद्रा XUV 300 के इंटीरियर की। तो टॉप मॉडल में जैसे कि नेक्सॉन में है, आपको लेदर स्टीयरिंग रैप आपको मिल जाएगा, लेदर रैप्ड, एंड साथ में आपको गियर नॉब भी आपको लेदर वाला ही मिलेगा। 7 इंच की टच स्क्रीन विद एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले बोथ, लेकिन ये कनेक्टेड नहीं है जैसा कि आपको नेक्सॉन में मिलता है। लेकिन यहाँ पर आपको ड्यूल टोन इंटीरियर देखने को मिल जाता है सेंटर कंसोल के साथ। यहाँ पर कई लोगों को लगता है कि ये वाला जो कंसोल का डिजाइन है ये थोड़ा पुराना हो गया, XUV 500 में कब से आता है, 300 में चेंज होना चाहिए था। एंड आई एग्री विद देम एज वेल कि थोड़ा सा बेटर इसको कर देना चाहिए था, स्क्रीन थोड़ी बड़ी होती तो मजा ही आ जाता। इस गाड़ी की अच्छी बात ये है कि जो इसकी ड्राइविंग पोजीशन है वो बहुत ही अच्छी है, एंड आपको काफी हाइट मिल जाती है, एक एसयूवी लुक आती है जब आप इस गाड़ी को चलाते हैं, इसमें बैठते हैं तो। अच्छी बात इसका है पिलर्स की अगर बात करें तो ज्यादा साइज बड़ा नहीं है,
जितना होना चाहिए उससे थोड़ा कम ही है, मतलब जितना होना चाहिए उतना ही है, तो आपको विजन में कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। प्लस आपको बोनट भी दोनों इजीली दिख जाते हैं। इंटीरियर जो इसका है वो बहुत ही प्रीमियम है, बिकॉज आपको प्रीमियम लेदर मिल जाते हैं, स्टिचिंग वगैरह सारी अच्छी की गई है। कंफर्ट सीट्स की बात करें तो वो भी बहुत प्यारा है, एंड आपको यहाँ पर जो कुशनिंग मिल जाती है हगिंग इफेक्ट वाली, तो वो भी एक एक अच्छा आपको फील देती है जब आप गाड़ी चलाते हैं। तो ऑनेस्टली ये तो मैंने बहुत ही ज़्यादा चलाई, मतलब 12-13 हज़ार किलोमीटर हो चुके हैं, एंड कंफर्ट के मामले में 10/10 इजीली महिंद्रा को। स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स आपको यहाँ पर इसके मिल जाएंगे, साथ में सारे वाइपर कंट्रोल्स इधर, लाइट कंट्रोल्स इधर, फ्रंट पार्किंग सेंसर, स्टार्ट स्टॉप फीचर, ट्रैक्शन कंट्रोल, बीम की सेटिंग चेंज करने के लिए, एसी वेंट्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, ऊपर की तरफ भी हैं, आगे भी हैं, एंड ऑब्वियसली आपको इसमें फुली ऑटोमेटिक टेम्परेचर कंट्रोल मिल जाता है, वो भी ड्यूल जोन, इधर टेम्परेचर अलग सेट कर सकते हो, इधर टेम्परेचर अलग सेट कर सकते हो। यहाँ पर आपको ऑल पैसेंजर्स के लिए जो सीट बेल्ट रिमाइंडर है वो वहाँ पर लाइट्स की यहाँ पर फीचर आ जाते हैं। प्लस आपको यहाँ पर एमआईडी मिल जाती है एक 3.5 इंचेस की, साथ में एनालॉग आपका स्पीडोमीटर, और आपको आरपीएम रेंज के लिए भी यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। प्लस इसमें आपको मिलते हैं मल्टी स्टीयरिंग मोड्स, ड्राइव मोड्स नहीं, स्टीयरिंग मोड्स। नेक्सॉन में आते हैं ड्राइव मोड्स, इसमें आते हैं आपको स्टीयरिंग मोड्स, जिसकी वजह से जो स्टीयरिंग का वेट है वो लाइट, मीडियम और थोड़ा हैवी होता है। इंजन वाइज, ट्रांसमिशन वाइज, सस्पेंशन वाइज किसी तरह का कोई फर्क नहीं आता उन ड्राइविंग मोड्स की तरफ से, सिर्फ और सिर्फ स्टीयरिंग का फर्क आता है। तो सिटी में आप बिल्कुल लाइट रख सकते हैं, एंड हाईवेज पे नॉर्मल, ऑफ रोडिंग वगैरह करना चाहते हैं थोड़ा, तो वैसा चीज चाहिए, स्पोर्टीनेस चाहिए, तब आप उसको हैवी मोड पे कर सकते हैं, जिसको मतलब लाइक सबसे हैवीएस्ट मोड अगर हम उसमें कंसिडर करते हैं। तो फीचर्स की और बात करें तो आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और फोल्डेबल ओआरवीएम्स मिल जाते हैं, यहाँ पर उसके कंट्रोल्स हैं, पावर विंडोज के कंट्रोल, यहाँ क्रोम लाइनिंग, यहाँ पर 4 स्पीकर्स, 2 ट्विटर्स मिलेंगे। इसके अलावा जो आपको स्टोरेज स्पेस मिल जाती है वो है इसके सनग्लासेस रखने की जगह, यहाँ पर आपको लाइट कंट्रोल्स मिल जाते हैं, येलो लाइट्स आती हैं, यहाँ पर आपको वैनिटी मिरर मिल जाता है विद लाइट, इस तरफ भी आपको वैनिटी मिरर विद लाइट मिल जाएगा। डैशबोर्ड की जो ग्लव बॉक्स की स्टोरेज है वो भी काफी मैसिव है, हालांकि ये कूल्ड नहीं है लेकिन इल्यूमिनेटेड है, लाइट की फीचर आपको मिल जाएगा। ऊपर भी आपके पास सामान रखने के लिए काफी जगह, फोन, वॉलेट्स की, शेड्स वगैरह सब कुछ, मैं काफी कुछ रखता हूँ यहाँ पर। रियर साइड ऑफ द महिंद्रा XUV 300 इज रियली वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज यही इसकी यूएसपी है, बिकॉज इसका व्हील बेस ज्यादा, तो आपको जो लेग रूम एंड आगे की तरफ भी पीछे की तरफ काफी अच्छा लेग रूम मिल जाता है। देख रहे हो 8 इंच का कम से कम मेरे को यहाँ पर लेग रूम अच्छा खासा देखने को मिल जाता है। थाई सपोर्ट की बात करूँ तो वो भी रियली गुड, आपको एक अच्छा थाई सपोर्ट मिल जाता है। बम्प यहाँ पर बहुत कम है, तो इजीली यहाँ पर 3 लोग बैठ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती है, बिकॉज गाड़ी की विड्थ भी हाईएस्ट इन दिस सेगमेंट है, इवन क्रेटा से भी ज्यादा है। तो उस वजह से क्या है कि जो अगर आप 3 लोग बैठना चाहते हैं तो बहुत इजीली बैठ सकते हैं। इसमें ऐसा नहीं है कि 3 अडल्ट, मतलब जरूरी नहीं है कि छोटा बच्चा यहाँ पर बैठे, एक बड़ा एक बड़ा एक बड़ा, कोई दिक्कत नहीं आती है। हम लाइक बहुत मैं प्रैक्टिकली इसको यूज करता हूँ तो आई नो। सनरूफ आपको यहाँ पर में देखने को मिल जाती है, तो उस वजह से काफी एक अच्छा लुक आता है, बिकॉज ऑफ इट्स प्रीमियम लेदरेट इंटीरियर। वही एक एसयूवी लुक के साथ साथ एक प्रीमियम गाड़ी की फील भी आपको इसी एसयूवी में देखने को मिल जाती है। काफी ह्यूज व्हील बेस है, तो काफी एक लंबा, ऐसा लगता है किसी लंबी सेडान में बैठे हैं, बट हाइट उसकी ज्यादा है, यू कैन गेट माई पॉइंट। और प्रॉब्लम यहाँ आती है बस, यहाँ पर प्रॉपर स्टोरेज नहीं है, ये स्ट्रिंग्स दी हैं, पॉकेट्स यहाँ पर नहीं है, वो एक प्रॉब्लम है। सेकंड प्रॉब्लम रेयर एसी वेंट्स, वो यहाँ पर डेफिनेटली होने चाहिए। बूट स्पेस कम है, समझ आता है, बिकॉज आपको लेग रूम एक अच्छा मिल जाता है, लेकिन रेयर एसी वेंट्स ना देना नॉट गुड। यहाँ पर कोई यूएसबी पोर्ट भी नहीं है, रेयर एसी वेंट्स नहीं है, तो गर्मियों में जब बहुत पीक पे गर्मी होती है एंड गाड़ी धूप में खड़ी है एंड मेरे को आके उसको दोबारा ठंडा करना है, और आगे वाले को तो फटाफट आपको अच्छी कूलिंग मिल जाती है, लेकिन पीछे वाले को डेफिनेटली 30 से 50 सेकंड वेट करना पड़ता है कि अगली हवा पीछे तक आए और उसको थोड़ा इजी फील हो, बिकॉज ऑलरेडी वीडियो काफी लंबी हो जाती है वॉक अराउंड वगैरह के साथ। सो आज इस गाड़ी को ड्राइव करने में सबसे पहले पता लगता है कि जो इसका स्टीयरिंग है वो काफी स्मूथ है, काफी लाइट वेट है, जिस वजह से आपको सिटी में इसको मैनूवर करना बहुत इजी हो जाता है। कंसिडरिंग इसकी हाई स्पीड्स पे, जब हमने इसको कल हाईवेज पे चलाया था, तब आपको जो है वो थोड़ा सा इसको ऑन दी हैवियर साइड चली जाती है वो, और जो एक्चुअली अच्छा भी लगता है, वो होना भी चाहिए। कंसिडरिंग इसकी सस्पेंशन, तो स्लो स्पीड्स पे आप बम्प्स वगैरह पे जाते हो तो सस्पेंशन इज अमेजिंग, टू बी ऑनेस्ट। टाटा कंपनी ने नेक्सॉन में बहुत अच्छा काम किया सस्पेंशन को, लेकिन ऑनेस्टली मुझे पहले वाले से ये बेटर लगती है। ड्राइविंग दिस व्हीकल, सबसे पहले क्वेश्चन आता है इसकी एक्सप्रेशन एंड टर्बो वगैरह का, तो रेंज वगैरह ज्यादा है, इसलिए आपको एक ऑलमोस्ट हर जगह पे टॉर्क, एक पिकअप अच्छी मिल जाती है, लेकिन वही बात आती है कि वो आपको फिर लीनियरली मिलती है, बस एकदम से झटका नहीं लगता, विच इज ऑल्सो गुड, विच इज ऑल्सो बैड। कई लोगों को ये जो झटका है वो ज्यादा अच्छा लगता है, एक जर्क अच्छा लगता है, एंड कईयों को लीनियर पावर ज्यादा अच्छी लगती है। मेरे लिए लीनियर पावर की ज्यादा इंपॉर्टेंस है, बिकॉज हाईवेज वगैरह पे आप ओवरटेक करना बहुत ईजी हो जाता है विद दिस। एंड अभी इस टाइम पे मैं इसको जान के थोड़ा रशी
एरिया में चला रहा हूँ ताकि मैं इसको टेस्ट कर सकूँ, बिकॉज कल हमने हाईवे पे चलाया इसको, आज हम इसको थोड़ा सा रश वाले एरिया में चला के देखने वाले हैं। सो इस गाड़ी की जो ड्राइव है उसमें सबसे अच्छी चीज़ आती है इसका जो व्यूइंग एंगल वगैरह मिलता है, बिकॉज इसमें आपको हाइट एडजस्टेबल सीट मिल जाती है। हाइट एडजस्ट करके आपको बहुत अच्छे एजेस आपको दिख जाते हैं इस गाड़ी के, एंड आप इजीली इसको चला सकते हैं सिटी में, हाईवेज पे आपको दिखता रहता है सब कुछ। और गाड़ी को पार्क करना है या थोड़ा बहुत भी चलाना हो, एजेस में से निकालना हो शॉर्ट नैरो डिस्टेंस नैरो जगहों से, तो बहुत ईजी हो जाता है। अच्छी बात इसकी ये जो इसका क्लच है वो ज़्यादा डीप नहीं है, वो आपको क्लच ज़्यादा डीप नहीं है, वो आपको बहुत जल्दी आप उसके गियर चेंज कर सकते हैं। गियर जो यहाँ चेंज करने हैं उसका भी बहुत बहुत डिस्टेंस आपको कवर नहीं करना पड़ता है, तो वो कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं, अगर आप इसको एसी इसका फुल चलाते हैं, आइडल रुक के मतलब आइडल कंडीशंस में है, गाड़ी रुकी हुई है, तब आपको इसकी जो वाइब्रेशंस हैं वो आपको पेडल पे फील होती हैं। टू बी ऑनेस्ट आई वोंट डिनाई दैट कि वो नहीं होती हैं, तो वो एक थोड़ा सा ड्रॉबैक है। उसके अलावा इंजन में वाइब्रेशंस नहीं है, लेकिन 3 सिलेंडर होने की वजह से आपको जो नॉइस है वो थोड़ी सी कैबिन के अंदर आती है डेफिनेटली। लेकिन अच्छी चीज वही है कि इसका जो स्टीयरिंग है वो काफी लाइट वेट एंड मिनोवर करना बहुत ईजी है, बिकॉज आपको नीचे डी कट भी मिल जाता है, एंड हैंडलिंग जो रिस्पॉन्सिव इसका स्टीयरिंग है, फीडबैक बहुत अच्छा है इसके स्टीयरिंग का, उस वजह से आपको कोई दिक्कत नहीं आती है इसको चलाने में एंड यूज करने में, एक तरह से कह सकते हैं। और बॉडी रोल बहुत कम फील होता है, सीट्स की जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है, तो आपको एक कंफर्टेबल राइड मिल जाती है। एंड आपको पावर वाइज इसमें आपको वो एसयूवी वाली पावर आपको ज़रूर मिलती है। पिकअप तो अच्छी है, हाँ, मज़ा आता है चला के इस गाड़ी को, एक आपको स्पोर्टी आपको फील डेफिनेटली आती है। सी अगर आप जब ये 4000 प्लस आरपीएम होती है ना, तब इसकी जो नॉइस है वो अंदर आती है, थोड़ी सी वो कंट्रोल होती तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगता। अब नेक्सॉन चलाने के बाद बारी आती है XUV 300 को चलाने की। सो दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। वैसे तो मैं इस गाड़ी को ऑलरेडी 12,000 किलोमीटर चला चुका हूँ, बट आपके साथ तो शेयर करना है ना वो कैसा है। लॉन्ग टर्म रिव्यूज हो गए हैं, बट XUV की जो सबसे अच्छी बात लगती है, जो इसका इंजन, ड्राइविंग पोजीशन, सब कुछ एक SUV वाला है, एक जेन्युइन SUV। बिकॉज इस सेगमेंट में ना कुछ गाड़ियाँ ऐसी भी हैं जिनका नाम SUV है, लेकिन वो SUV वाली फील बिल्कुल भी नहीं देते। आई डोंट वांट टू नेम देम, बट आप समझ ही गए होंगे, मैं काफ़ी वीडियोस में नाम ले देता हूँ उस गाड़ी का। एंड अगर हम बात करें XUV की, इसकी ड्राइव की, तो वो काफ़ी अच्छी मिल जाती है। सबसे अच्छा बात आती है इसका स्टेयरिंग। इट हैज़ द लाइटेस्ट स्टेयरिंग इन दिस सेगमेंट, आई कैन एश्योर यू दैट। आप अपनी फिंगर से भी इसको चलाना चाहते हैं तो चला सकते हैं, ऑल्दो आई वोंट रिकमेंड इट, इट्स नॉट सेफ फॉर यू टू ड्राइव लाइक दैट, बट अल्टीमेटली इफ़ यू ड्राइव दिस व्हीकल, तब आपको किसी भी तरह में कंफर्ट में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं फील होता है, बिकॉज सीट्स तो आपको बहुत अच्छी क्वालिटी की मिलती ही हैं। आप थकने वाले बिल्कुल नहीं है, बिकॉज आपको स्टीयरिंग एक बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट वाला मिल जाता है, एंड काफ़ी स्मूथ स्टीयरिंग है इसका, एंड मक्खन है मक्खन। इफ़ यू गो अराउंड इसकी पावर्स वगैरह को देखते हैं तो वो भी बहुत अच्छी है। अगर हम इसके पिकअप की बात करें तो वो कहीं ना कहीं टाटा नेक्सॉन से बेटर है, बिकॉज आपको बहुत जल्दी वो मिल जाती है, टर्बो लैग आपको फील नहीं होता है, सस्पेंशन वाइज भी दिस इज़ अ बेटर व्हीकल। एंड इफ़ इवन इफ़ यूर ऑन ऑफ रोड कंडीशंस एंड थोड़ा बम्पी रोड्स वगैरह है, तो बहुत ही प्यारी सस्पेंशन है इसकी, कुशनी भी, एंड हाईवेज पे इतनी स्टिफ हो जाती है सस्पेंशन कि स्टेबिलिटी जो आपको मिलती है अमेजिंग मिलती है। मतलब अगर अब 130 140 पे भी है तो आपको फील बिल्कुल भी नहीं होता है, बिकॉज जो अंदर नॉइस आइसोलेशन की अगर हम बात करें तो कैबिन नॉइस भी बहुत कम आती है, रोड की नॉइस भी बहुत कम है, एंड उसी तरह इंजन की जो आवाज़ है वो भी कम है एज कम्पेयर टू एनी अदर 3 सिलेंडर इंजन। हाँ, जो 4 सिलेंडर इंजन होगा उसके कंपेरेटिवली आवाज़ ज़्यादा है डेफिनेटली, बट क्योंकि ये 3 सिलेंडर है एंड टर्बोचार्ज्ड भी है तो डेफिनेटली आपको आवाज़ थोड़ी सी आती है। लेकिन अगर हम इसे कंपेयर करें विद द टाटा नेक्सॉन तो आपको थोड़ी सी आवाज़ कम आती है, बिकॉज अगर आप बाहर खड़े हैं तो इंजन की जो नॉइस है वो सेम है, अंदर आपको XUV 300 में कम लगती है। सेकेंडली जो वाइब्रेशंस हैं वो इसमें काफ़ी कम है, आपको किसी भी तरह की वाइब्रेशन पेडल पे, गियर नॉब पे और आपको एक्सलेटर ब्रेकिंग वगैरह पे नहीं महसूस होती है। अगर लाइक आप आपकी जो स्पीड है वो कम है और गियर हायर साइड पे तब भी नहीं होगा वो। अच्छी चीज़ आ जाती है इसमें, जो इसका क्लच है वो भी काफ़ी लाइट है। नेक्सॉन का मुझे थोड़ा ज़्यादा लाइट लगा, मे बी बिकॉज वो एक ब्रांड न्यू व्हीकल है, इसको 12,000 किलोमीटर हो गए हैं इसीलिए। अगर आप अभी के साथ कंपेयर करूँ, वैसे अगर हम जब XUV मैंने स्टार्टिंग में जब फर्स्ट टाइम चलाई थी तब उसका काफ़ी लाइट क्लच लगा था, अभी भी वैसा ही है। वैसे थोड़ा जज करना थोड़ा सा मुश्किल है, बट ड्राइविंग को जल्दी क्विक ख़त्म करते हैं। एजेस बहुत प्यारे दिखते हैं, ड्राइविंग की जितनी भी पोजीशनिंग है, हर एक बटन्स वगैरह की यहाँ पर ड्राइव करते वक्त आपको किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं आती है।
एंड जहाँ दिक्कत इसकी आएगी वो आएगी इसकी ग्राउंड क्लियरेंस। अब क्योंकि ये एक एसयूवी है तो आप एक्सपेक्ट करते हैं कि इसमें एसयूवी वाली ग्राउंड क्लियरेंस हो, लेकिन थोड़ी सी ग्राउंड क्लियरेंस के मामले में ये गाड़ी इतनी अमेजिंग नहीं है। 180 mm की इसमें ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है। अभी मैं बहुत ही बम्पी रोड से निकला था और कैमरा ज़्यादा हिलता है, इतनी सस्पेंशन वाला फील होता नहीं है। आई नीड टू बाय अ गिम्बल, थोड़े पैसे अर्न हो जाए यूट्यूब से, देन मैं एक गिम्बल परचेज करना चाहूँगा। चलो, द पॉइंट इज ड्राइविंग की अगर मैं आपसे और बात करूँ तो ब्रेकिंग इसमें बहुत इफेक्टिव ब्रेकिंग मिल जाती है थैंक्स टू द ऑल 4 डिस्क ब्रेक्स यू गेट। ABCD वगैरह तो सब कुछ है ही आपको इसमें। एंड सबसे अच्छे जो फील आती है ना वो आती है कि आप एक स्ट्रॉन्ग गाड़ी में बैठे हैं, वो आप चलाओगे इस गाड़ी को तो डेफिनेटली फील होती है। महिंद्रा ने टाटा से भी ज़्यादा इंप्रूव किया है, बिकॉज टाटा वॉज फिर ठीक, महिंद्रा की गाड़ियाँ स्टेबिलिटी बिल्ड क्वालिटी के लिए मतलब थोड़ा सा एक प्रीमियमनेस मिसिंग होती थी पहले गाड़ी में, लेकिन अब XUV 300 में जो प्रीमियमनेस आपको मिलती है वो और किसी गाड़ी में नहीं मिलेगी। क्वालिटी वाइज जो प्लास्टिक की क्वालिटी है दैट इज टॉप नॉच, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी मिल जाती है आपको। एंड पिकअप आपको अमेजिंग है। टॉर्क इसका किक इन करता है आफ्टर 1750 RPM के अराउंड, एंड उतना तो बहुत बढ़िया है, काफ़ी कम RPM में आपको इसकी टॉर्क मिलनी शुरू हो जाती है। इसीलिए हाईवेज पे आपको ओवरटेक करने में किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं आती है। नॉट इवन आपको मतलब जो कंडीशन होती है जहाँ पर हमें ओवरटेक करना है एकदम से और हमें गियर डाउन करना पड़ता है, इसमें वो नहीं करना पड़ता, बिकॉज आपको पिकअप बहुत अच्छी मिल जाती है। इवन एट इफ यू आर एट ऑन द 6th गियर एंड 120 स्पीड आपको पिकअप चाहिए तो आप ओवरटेक करना चाहते हो तो आप उस टाइम पे कर पाएंगे, आपको 5th में शिफ्ट नहीं करना पड़ेगा। दिस इज द बेस्ट थिंग अबाउट दिस XUV 300, जो मुझे लगती है मेरी पर्सनल फेवरेट, कि आपको गियर्स बार बार चेंज नहीं करने पड़ते हैं इफ़ यू वांट टू ओवरटेक एनी व्हीकल और ऑफ एनी सॉर्ट। सो इट्स रियली गुड। कंफर्ट के मामले में भी गाड़ी में आपको फुल कंफर्ट मिलता है। लॉन्ग ड्राइव मैंने इसको लगातार 12-13 घंटे चलाया हुआ है। वैसे थक जाता बंदा, मतलब मेंटली थक जाता है, लेकिन बॉडी वाइज नहीं, बिल्कुल भी नहीं, मैं नहीं थकता हूँ उसमें। सो लेट्स बिगिन विद द फीचर्स। सो फ्रंट पार्किंग सेंसर्स, नो फ्रंट पार्किंग सेंसर्स। सनरूफ कनेक्टेड ईरा टेक्नोलॉजी, नो, इसमें आपको कनेक्टेड टेक्नोलॉजी नहीं देखने को मिलेगी। इसमें सिर्फ एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले आता है। इसमें एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले तो है, ईरा की टेक्नोलॉजी भी मिल जाती है। 17 इंचेस के अलॉय व्हील्स, 16 इंचेस के अलॉय व्हील्स। उसके साथ साथ आपको इसमें भी क्रूज कंट्रोल, ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स, ABS प्लस EBD, रेन सेंसिंग वाइपर्स, इसमें भी सेम फीचर्स आपको, क्रूज कंट्रोल, ऑटोमेटिक हेडलैम्प, रेन सेंसिंग वाइपर्स। हाँ, इसमें आ जाते हैं 7 एयर बैग्स, इसमें आते हैं 2 एयर बैग्स। दोनों की प्राइसिंग भी यहीं पे मैं लिखता रहूँगा, पेट्रोल एंड डीजल की। उसके अलावा फीचर्स की और बात करें तो इसमें आपको रेयर AC वेंट्स नहीं मिलते हैं, हालांकि यहाँ पर आपको रेयर AC वेंट्स भी मिल जाते हैं। एक प्लस पॉइंट डेफिनेटली काउंट होता है। हीटेड आपको ORVMs मिल जाते हैं, जिसमें आपको सर्दियों में या बारिशों में जो ORVMs उसके ऊपर पानी नहीं जमता, अब वो फीचर ऑन करते हैं तो वो बिल्कुल क्लीन और क्लियर हो जाता है। इसमें वो फीचर नहीं है। इसमें आ जाते हैं ड्यूल जोन क्लाइमेट कंट्रोल, इसमें ड्यूल जोन क्लाइमेट कंट्रोल नहीं है, लेकिन इसकी बूट स्पेस है 350 लीटर्स की, इसकी जो बूट स्पेस है वो आपको मिल जाती है 265 लीटर्स ओनली। लेग रूम का ये फर्क आता है, इसमें आपको इसके कंपैरेटिवली डबल लेग रूम और थाई सपोर्ट मिल जाता है। विड्थ भी इस गाड़ी की ज़्यादा है, तो अगर हम डिमेंशंस की बात करें, व्हील बेस की बात करें, तो डेफिनेटली ये थोड़ा सा साइज में इससे कंपैरेटिवली बड़ी आ जाती है। सेफ्टी के हिसाब से दोनों को आप जानते हैं कि 5 स्टार रेटिंग मिलती है एनकैप रेटिंग में, एंड दोनों की बिल्ड क्वालिटीज बहुत ही अमेजिंग है। लेकिन सेफ्टी के लिए ऑल 4 डिस्क ब्रेक्स आते हैं इस गाड़ी में, इसमें आते हैं 2 डिस्क ब्रेक्स ही ऑब्वियसली फ्रंट टायर्स के लिए, तो सेफ्टी में ऑब्वियसली ब्रेकिंग का काफ़ी इफेक्ट करता है इस चीज़ में भी। बाकी आपको ABS प्लस EBD, इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल, EBD तो जैसे मैंने आपको बताया, इसमें आपको 2 एयरबैग, 7 एयरबैग्स इसमें मिल जाते हैं। उसके अलावा जो आपको मिलते हैं वो ब्रेक असिस्ट, रोल ओवर मिटिगेशन, इस तरह के फीचर्स भी आपको दोनों गाड़ियों में मिल जाएंगे। दोनों ही गाड़ियों में आपको टायर प्रेशर मॉनिटर सिस्टम मिल जाता है, लेकिन इसमें आपको मिलते हैं ड्राइव मोड्स, इको, सिटी, स्पोर्ट, आपकी परफॉर्मेंस और माइलेज को बढ़ाने के लिए ड्राइव मोड्स मिलते हैं। इसमें ड्राइव मोड्स तो नहीं आते, लेकिन इसमें एक अलग ही सिस्टम आता है स्टीयरिंग मोड्स। वहाँ पर स्टीयरिंग को लाइट, हैवी और मीडियम में रखता है, उसकी जो वेट होता है स्टीयरिंग का, जिस वजह से आपको सिटी और हाईवे वगैरह पे मैन्यूवर करना काफ़ी ईजी हो जाता है। इसके अलावा एक और जो फीचर आया था वो आता है इसका माइक्रो हाइब्रिड टेक्नोलॉजी। स्टार्ट स्टॉप का फीचर है फ्यूल इकोनॉमी को इंक्रीज करने के लिए, तो ये वाली उसमें डेफिनेटली वर्क करती है। इसमें आपको माइक्रो हाइब्रिड टेक्नोलॉजी मिलती है, स्टार्ट स्टॉप फीचर इसमें उस तरह का फीचर नहीं है। अब बात हम कर ही रहे हैं तो माइलेज की भी कर लेता हूँ। तो पेट्रोल एंड डीजल की जो क्लेम्ड माइलेज, रियल माइलेज जो आती है सिटी हाईवे की, वो यहाँ पर मैं आपके लिए लिख देता हूँ।
तो ये था मेरी तरफ से द डिटेल्ड कंपैरिजन ऑफ द 2020 टाटा नेक्सॉन फेसलिफ्ट एंड साथ में द महिंद्रा XUV 300। दोनों ही गाड़ियाँ एग्रेसिव, चलाने में मज़ेदार। कंक्लूजन की अगर मैं आपसे बात करूँ तो इट्स ऑल अबाउट योर पर्सपेक्टिव। अभी मैं बता दूं कि अगर आप एक डीजल गाड़ी लेना चाहते हैं इन दोनों में से, तो आई वुड सजेस्ट गो फॉर द XUV 300 बिकॉज इसमें आपको एक तो सेफ्टी वाइज एयरबैग ज़्यादा मिल जाते हैं, फर्स्ट पॉइंट। सेकंड पॉइंट जो आपको मिल जाता है वो है कि ये अभी चल रही है डिस्काउंट्स पे, ये एक बेनिफिट है। और ये एक BS6 इंजन है, ये BS4 इंजन है, लेकिन BS6 लेने का हमारे को इतना कोई बड़ा बेनिफिट होता नहीं है जितना कॉस्ट अपने को पे करनी पड़ती है। तो इट्स बेटर टू गो फॉर अ BS4 डीजल इंजन। अगर आपकी जो ड्राइविंग है वो अराउंड 1500-2000 किलोमीटर से ज़्यादा है पर मंथ, तो यू शुड डेफिनेटली गो फॉर द डीजल वन। कोई भी BS4 डीजल आप लें तो बेस्ट है, BS6 भी मिल रही है तो ठीक है, लेकिन अभी के अगर हम सिनेरियो की बात करें तो XUV 300 एक बेटर चॉइस है रेदर देन गोइंग फॉर अ टाटा नेक्सॉन डीजल। अब अल्टीमेट डिसीजन जो पेट्रोल में है वो मैं आप पे छोड़ता हूँ कि आप होते तो कौन सी गाड़ी लेना प्रेफर करते थे, टाटा नेक्सॉन 2020 फेसलिफ्ट या फिर द महिंद्रा XUV 300। इसमें कुछ फीचर्स एक्स्ट्रा है, इसमें कुछ फीचर्स एक्स्ट्रा हैं। अब आप तुम बताएंगे नीचे कमेंट सेक्शन में कि आखिर आप होते तो कौन सी गाड़ी चूज करते। तो ये था मेरी तरफ से डिटेल्ड रिव्यू। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। इतनी डिटेल्ड वीडियो आपको पूरे यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलने वाली है किसी भी गाड़ी के कंपैरिजन के। इसी तरह की लेटेस्ट कार्स की न्यूज़, ऑफर्स, टेस्ट ड्राइव एक्सेसरीज कंपैरिजंस और अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन पर भी क्लिक करना है। मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। अंटिल देन ड्राइव सेफ एंड टेक केयर, बाय बाय।